हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल मेडिसिन ऑफ लाइफ। मैं आप सभी के बीच एक वीडियो लेके आया हूँ जिसमें एक सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। उस सिरप का नाम है जेडक्स कफ सिरप। जेडक्स कफ सिरप दो दवाओं का कंपोजिशन है। फर्स्ट क्लोराफिनामाइन मेलेट एंड सेकेंड डेक्स्ट्रोमेथार्फन। इस दवा का उपयोग हम सर्दी एवं खांसी दोनों में कर सकते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद।